उज्बेकिस्तान में भारतीय कफ सिरप से 18 बच्चों की मौत का दावा किया जा रहा है। उज्बेकिस्तान के इस दावे के बाद भारत सरकार अलर्ट हो गई है। केंद्र सरकार ने उज्बेकिस्तान में बच्चों की मौत को इंडियन कफ सिरप से जोड़ने के बाद हताहत होने वाले बच्चों को लेकर रिपोर्ट मांगी है। ये दवा कंपनी कथित तौर पर नोएडा की बताई जा रही है। वहीं उज्बेकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने आरोप लगाया है कि गाम्बिया में इसी तरह की घटना की सूचना मिलने के कुछ ही महीनों के बाद एक भारतीय दवा कंपनी की ओर से निर्मित दवाओं का सेवन करने से देश में 18 बच्चों की मौत हो गई है। इस घटना को लेकर भारत सरकार भी काफी अलर्ट मोड पर है। इसलिए भारत सरकार ने इस मामले के सामने आते ही नोएडा स्थित दवा कंपनी का सिरप पीने से हुई मौतों के दावे के बाद अपने स्तर पर जांच शुरू कर दी है। इस बारे में केंद्र सरकार ने बच्चों की मौत को लेकर रिपोर्ट भी मांगी है। भारत सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों के जरिए बाहर आई खबर के मुताबिक सेंट्रल ड्रग्स रेगुलेटरी टीम ने यूपी ड्रग्स लाइसेंस अथॉरिटी से भी संपर्क किया है ताकि दवा कंपनी के खिलाफ जांच शुरू की जा सके। इस बीच सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि CDSCO के सूत्रों ने खुलासा किया है कि यह खास सिरप फिलहाल भारतीय बाजार में नहीं बेचा जा रहा है। आपको याद दिला दें कि इसी साल अक्टूबर में गाम्बिया की तरफ से भी आरोप लगा था कि भारतीय कफ सिरप पीने से उनके देश में 66 बच्चों की